हेलो दोस्तों, फिर से हमारे वीडियो में क्लिक करने के लिए धन्यवाद। और आज फिर से हम एक और नए वीडियो के साथ आ चुके हैं। और आप लोग जैसे हमें सपोर्ट करते आए हो ऐसा ही सपोर्ट करते रहो, क्योंकि हमारा एक वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है। क्योंकि हम मशीन चलाते और बच्चे लोगों से ये वीडियो हम शूट करते। आप लोग ऐसा ही सपोर्ट करते रहो। हमारा सब्सक्राइब भला ही थोड़ा कम है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है हमें। हमें इतना ही बस चाहिए, और तुम लोग और बहुत ज़्यादा सपोर्ट करो तो हम आगे बढ़ पाएंगे। आज की वीडियो बहुत ही शानदार होने वाली है। आज की वीडियो में बहुत ही ज़्यादा साइड से एंगल लिया गया है। और जो बच्चे लोग वीडियो करते हैं वो भी वीडियो करना थोड़ा बहुत सीख चुका है। तो आप लोग आज हमारी वीडियो पूरी की पूरी देखते रहो। लोग हमारे वीडियो तो देखते हो लेकिन लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हो, इसलिए थोड़ा बहुत दुख तो होता है। तो वीडियो में सब्सक्राइब और लाइक भी कर दो, क्योंकि हमें और थोड़ा मोटिव मिलता है वीडियो बनाने में। वीडियो आखिरी